Good morning students, I am Mrs. Poonam from Sardar Patel Public School Katrathal. Subject English. Today we learn about sound words. क्या मतलब जो हमने sounds पढ़े हैं उनके बारे में सीखेंगे. देखो रिवीजन ऑफ A-E-I साउंड वर्ड्स. ये हमारे मैंने A-E-I वाले आपको पढ़ा दिए थे. आज उनका हम रिवीजन करेंगे. क्या करेंगे, एक बार दोबारा देखेंगे, है ना. ये क्या है, ए साउंड. कौन सा है, ए साउंड वर्ड्स है. देखो R-A-T रैट. एक बार और बोलेंगे स्टूडेंट्स, R-A-T रैट. रैट मीन्स स्टूडेंट्स पता है आपको, रैट मीन्स क्या होता है, चूहा. रैट मीन्स चूहा. C-A-T कैट. C-A-T कैट. कैट मीन्स स्टूडेंट्स कौन बताएगा, कैट मीन्स बिल्ली होती है. देखिए ना आपने कैट. M-A-T मैट. M-A-T मैट. मैट मीन्स क्या होता है बच्चों, दरी होती है जिस पर सीट करते हैं ना हम लोग, नीचे बिठा जमीन पर बिछाते हैं, उसको मैट बोलते हैं. T-A-P टैप. T-A-P टैप. टैप मीन्स नल होता है. क्या होता है, नल. तो देखो बच्चों, इन सारे वर्ड्स में कौन सी साउंड आ रही है, ए की साउंड. कौन सी, ए साउंड वर्ड्स हैं ये, है ना. नेक्स्ट देखेंगे ई साउंड. देखो R-E-D रेड. दोबारा बोलेंगे R-E-D रेड. रेड मीन्स लाल. रेड मीन्स कलर होता है, रेड कलर होता है. कौन सा, लाल कलर. P-E-N पैन. P-E-N पैन, है ना. पेन से क्या करते हैं हम लोग, राइट करते हैं ना नोटबुक में, पेन. B-E-D बैड. B-E-D बैड. बैड बेड पे स्लीप करते हो ना आप लोग, सोते हो ना. N-E-T नेट. नेट मीन्स क्या होता है स्टूडेंट्स, नेट मीन्स जाली. N-E-T नेट. ठीक है. तो यहाँ पे कौन सी साउंड आ रही है, ई की. कौन सी, देखो ई. ये ई साउंड वर्ड्स है. और ये है आई. कौन सा, आई. आई में कौन सी साउंड आती है, ई की आती है. कौन सी, देखो P-I-N पिन. कौन सी साउंड आ रही है, P-I पिन. P-I-N पिन. B-I-N बिन. K-I-D किड. दोबारा बोलेंगे एक बार, K-I-D किड. किड मीन्स कौन बताएगा स्टूडेंट, किड मीन्स छोटे बच्चे. बच्चों को क्या बोलते हैं, किड्स बोलते हैं. क्या बोलते हैं, किड्स. और लास्ट वाला वर्ड है हमारा L-I-D लिड. L-I-D लिड. लिड मीन्स क्या होता है, ढक्कन. लिड मीन्स स्टूडेंट्स क्या होता है, ढक्कन. तो देखो हमारे 3 साउंड हो गए हमारे A-E-I. ठीक है. ये मैंने आपको अलग अलग वर्कशीट में सेंड कर दिए हैं, और इसके ओ साउंड हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे. थैंक यू.